हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अगर आपने मेरा पुराना वीडियो देखा होगा बे हंटिंग इन इंदौर, तो उसमें मैंने इस स्ट्रिंग लॉन्चर को ख़रीदा था जो एक फ़न स्कूल में था, और इसकी हमने बे हंटिंग की थी। और मैंने कहा था कि अनबॉक्सिंग कमिंग सून, तो यही है उसकी अनबॉक्सिंग। तो ये है आपका स्ट्रिंग लॉन्चर जो आपके हाथ के साइज़ तक का है। सो ये अच्छी ग्रिप देगा आपको। ये एक राइट स्पिन स्ट्रिंग लॉन्चर है। दिस इज़ BB34F एसेसरी स्ट्रिंग लॉन्चर। तो इससे आपका लॉन्च जो है वो ज़्यादा स्पीड से होगा कंपेयर टू दिस प्रोटो लॉन्चर जो हमें यूजुअली इंडिया में मिलता है। और इससे ग्रिप भी बहुत गंदी आती है और बहुत ही गंदा लॉन्च देता है। तो इसलिए अगर आप इंडिया में हो तो आपको ये ख़रीदना मस्ट है। तो यहाँ पे टका है टॉमी लोगो, राइट स्पिन बेब्लेड। तो लेट्स बैक आउट द बॉक्स। तो बर्स्ट योर राइवल टॉप, तो एनेबल स्ट्रॉन्ग लॉन्च। तो यहाँ पीछे ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये बताया है कि इसे कैसे यूज़ करते हैं। तो पहले आपको अपने बेब्लेड को फिट करना है, जो सबको आता ही होगा, लेकिन यहाँ पे कॉशन दिया है कि अगर आप अपने अपने स्ट्रिंग लॉन्चर को आप ऊपर खींचे या नीचे खींचे तो ख़राब हो सकता है। आपको सीधा खींचना है और फास्टर लॉन्च। यहाँ पे क्या लिखा है, अगर आप इसे आपने नॉर्मल मेटल सागर के अगर आपके पास बेब्लेड होंगे तो उनमें देखा होगा कि जो लॉन्चर होते हैं उससे क्लिक की आवाज़ आती है। तो इसमें यही लिखा है कि अगर इसमें आपको क्लिक की आवाज़ आती है घुमाते टाइम, तो उसे ज़्यादा मत घुमाइए, उससे आपके लॉन्चर ख़राब हो सकते हैं। फन स्कूल WBBA लोगो, वन सेट कंटेन वन स्ट्रिंग लॉन्चर। ओके, तो देखते हैं इसमें आखिर है क्या फाइनली। सी इसकी वाइंडर भी देखेंगे कितनी बड़ी है। यस, राइट हेयर हमारे पास है ये। लेट्स सी द स्ट्रिंग लॉन्चर। यस, एक बार इसे बाहर निकालने दीजिए मुझे, ये बाहर निकल नहीं रहा है आसानी से। बाहर निकल गया। सो हेयर इज द स्ट्रिंग लॉन्चर, नाइस ग्रिप कंपेयर टू प्रोटो लॉन्चर। प्लस आपको प्रोटो लॉन्चर आपको दूसरे हाथ से पकड़ना पड़ता था, जबकि लॉन्चर इस हाथ से पकड़ा जाता है। सो लेट्स सी द स्ट्रिंग। ओके, तो ये बहुत लंबी स्ट्रिंग है, आप कैमरा में पूरी स्ट्रिंग भी नहीं आ रही है। बस अब आपको देखना है कि आपको अपना ऐसे ऊपर ना ही नीचे करना है, आपको एकदम सीधा करना है। तो नाइस। सो अब इसका एक बार हम टेस्ट स्पिन लेते हैं। सो लेट्स सी द स्ट्रिंग लॉन्चर विद माय एक्सकैलिबर X3। तो ये एक सीजन 2 का बेब्लेड है। सो ये एक अटैक टाइप है। लेट्स सी कि ये कैसा चलता है। 3, 2, 1 गो शूट। ये बहुत ही ज़्यादा अटैक टाइप में चल रहा है और अच्छी स्पीड में चल रहा है। नाउ लेट्स कंपेयर इट विद द प्रोटो लॉन्चर। 3, 2, 1 गो शूट। तो इससे ज़्यादा स्पीड नहीं आई है। देखिए इसका स्टैमिना इतनी जल्दी लूज़ हो गया है और ये बीच में आ गया है। एक और बार मैं आपको स्ट्रिंग लॉन्चर से करके दिखाता हूँ। 3, 2, 1 गो। तो ये 2-3 राउंड्स मार रहा है। सो ये स्ट्रिंग लॉन्चर बहुत ही अच्छा है, अगर आप चाहें तो आप भी खरीद सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग टुडेस वीडियो।